मन ऐसा रखो कि किसी को बुरा ना लगे। दिल ऐसा रखो कि किसी को दुखी ना करे। रिश्ता ऐसा रखो जिसका अंत ना हो। जीवन में सभी लोग किसी ना किसी पर भरोसा करके जीते हैं। हमेशा यही कोशिश करो ऐसी कि जो जिंदगी लोग जीने का आप पर विश्वास करते हैं उनका विश्वास कहीं, कभी ना टूटे। अपनी छवि बिना का, इंटरनेट अपने कनेक्शन व्यवहार का, अपने चरित्र का बिना हमेशा ध्यान टेंशन रखें, के क्योंकि उनकी उम्र बैठे हैं। आपकी उम्र से कहीं ज्यादा होती है।